जान दो ये रसूलुल्लाह दा दीन ही आएगा तो फिर उमर नूं 36 पैबंद लगे होंगे। क्यों जी? ते रियाया विच कोई भुखा नहीं सोएगा। हाँ जी, ये उमर बिन अब्दुल अजीज ही आएगा आप दी औलाद चो कि जिदे होंदे 8 सूबे में जो ज़कात लैण वाला कोई नहीं सी। हाँ जी, 8 सूबे ज़कात लैण वाला कोई नहीं सी। इस वास्ते कि उन्हें 60 लाख के सूट नहीं सन पाए, अपने खानदान नूं लैके यूरोप के दौरे नहीं सन कराए, बल्कि उन्होंने दियां धीयां भी प्याज नाल रोटियां खांदियां सन। जिन्हां दियां धीयां दियां भी कंपनियां होन चले हो तो जुगी वाले ने किसे खबर लैनी। हाँ, आओ वापस रसूलुल्लाह के दीन की तरफ। ये हुजूर का दीन ही है जो पाकिस्तान में तब्दीली लिया सकता। हाँ जी, ये हुजूर का दीन ही है जो कश्मीर वापस लिया सकता। ये रसूलुल्लाह का दीन ही है जो बोसनिया दी बच्चियां के सिर के उत्ते हाथ रख सकता। ये हुजूर का दीन ही है जो कश्मीर की रोंदियां बच्चियां महमूद गजनवी विखा सकता। ये दीन ही है जो शाम की रोंदियां बच्चियां सलाहुद्दीन अयूबी अता कर सकता। और कायनात कुछ भी कोई ना। वापस आओ।